आप सबका स्वागत है दोस्तों जादुई पक्षी की कहानी में। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में लिली नाम की एक युवा लड़की रहती थी। लिली बहुत दयालु और उदार लड़की थी जो हमेशा ज़रूरतमंद लोगों की मदद करती थी। वह अपने किसान माता पिता के साथ रहती थी और उसके पास एक छोटा सा खेत भी था जहाँ वे फसल उगाते थे। एक दिन लिली खेत में चल रही थी और उसने एक घायल पक्षी को जमीन पर लेटे हुए देखा। वह तुरंत पक्षी को उठाकर घर ले गई। उसने उस पक्षी को ठीक करके वापस जंगल में छोड़ दिया। अगले दिन पक्षी वापस आ गया और लिली को उसकी मेहरबानी के लिए धन्यवाद किया। उस पक्षी ने लिली से कहा कि मैं एक जादुई पक्षी हूँ। मैं तुम्हें तुम्हारी इस मेहरबानी के लिए एक इनाम देना चाहती हूँ। लिली के मन में लालच जागा और लिली ने किसी भी वस्तु को छूते ही सोना बन जाने की इच्छा जताई। पक्षी ने उसकी इच्छा पूरी की और हर चीज जो वह छूती थी सोने की होने लगी। शुरुआत में लिली बहुत खुश थी और उसने अपने आसपास की हर चीज छूने लगी, लेकिन जल्द ही वह समझ गई कि उसने एक गलती कर दी है। एक दिन जब वह लिली अपने छोटे भाई के साथ खेल रही थी तो उसने उसे छू लिया और सोने का रूप दे दिया। यह देखकर वह बहुत दुखी हुई और समझ गई कि उसने लालच में आकर गलत इच्छा मांग ली। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ और पक्षी से अपनी इच्छा को लौटा देने की बात कही। पक्षी उसके सामने आ गया और कहा, लिली, तुमने एक मूल्यवान सीख हासिल की है। उदारता सबसे मूल्यवान उपहार है। इसे मांगा या सोने से खरीदा नहीं जा सकता। याद रखो कि असली संपत्ति आपके आसपास के प्यार में और खुशी में होती है। उस दिन से लिली अपने परिवार के साथ सुखी और संतुष्ट जीवन जीने लगी। वह हमेशा अपनी सीख को याद रखती थी और ज़रूरतमंद लोगों की मदद करती थी। उसने कभी भी किसी को नुकसान पहुंचाने वाला कोई काम नहीं किया। यह कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि असली धन दया और प्रेम में होता है और भौतिक वस्तुएं कभी सुख नहीं ला सकती। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको यह कहानी अच्छी लगी होगी। और हाँ, अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी है तो एक लाइक और एक शेयर ज़रूर करना दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आपके प्यार को इसी तरह देते रहना, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की अच्छी और मनपसंद कहानियाँ लाते रहे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सबको हमारा धन्यवाद। जय हिंद।